यार देख कितनी तेज बारिश आ रही है, मुझे भी बारिश में वीडियो बनानी है, वो छम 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 वाली। अबे देख रही है कितनी बारिश हो रही है बाहर। हाँ तभी तो मजा आएगा ना, वीडियो वायरल ऐसी तो होती है। हाँ वीडियो के चक्कर में 10 दिन बीमार रहेगी, उसका क्या। तू गाड़ी रोक, मुझे जाने दे। अरे ये पागल हो गई है, मैं तो बैठूं। ओए होए होए, ज्यादा ही तेज बारिश हो गई। नहीं नहीं नहीं, मेरी गाड़ी में बैठना, बाहर चल बाहर चल बाहर चल। यहाँ नहीं आएगी तू, यहाँ नहीं आएगी, पूरी गंदी कर देगी तू कार। अरे नहीं, वही रह तू, वही रह, यार बाहर रह बाहर रह बाहर रह। क्या करूँ अब, बहन है। बैठ जा भैया, जा बैठ जा बैठ जा बैठ जा। अच्छी अच्छी। लग गई ना ठंड, गंदी कर दी सारी गाड़ी, मेरे को भिगा दिया। चले। छम छम छम।